सोते वक्त हमें खर्राटे क्यों आते हैं, और जब चींटी के शरीर में खून होता ही नहीं है तो वो जिंदा कैसे रहती है। और आज आप टमाटो सॉस के बारे में कुछ ऐसा जानने वाले हैं जिसको जानकर आपके भी होश जरूर उड़ जाएंगे। ऐसे दिमाग को चकरा देने वाले रैंडम एंड इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को जानने के लिए ट्रिमेंडम फैक्ट सीरीज का ये एपिसोड लास्ट तक जरूर देखिएगा। फैक्ट नंबर 25। क्या आपको पता है कि मालदीव्स के कॉनरेड रंगेली आइलैंड में द मुराका नाम का एक होटल विला मौजूद है, जो बाहर से देखने में एक साधारण होटल के जैसा ही लगता है। लेकिन क्या आपको पता है कि इस होटल विला में एक ऐसा अमेजिंग रूम भी है जिसको पानी के ऊपर नहीं बल्कि पानी के अंदर बनाया गया है। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि ये पूरी ही दुनिया का अब तक का सबसे ज्यादा अमेजिंग अंडर वाटर रूम है, जहां पर आप बहुत ही खूबसूरत और बहुत बड़ी तादाद में इस तरीके की फिशेस को भी देख सकते हैं। फैक्ट नंबर 24। मिलिए इटालियन आर्टिस्ट गिulia बर्नर्डी से। और ये दोस्तों पूरी दुनिया की सबसे पहली आर्टिस्ट है जो अपनी आर्ट को किसी भी रंगों से नहीं बल्कि पेपर के ऊपर इस तरीके से कॉफी को गिराकर अपनी क्रिएटिविटी दिखाते हुए बनाती हैं। और अभी जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि ये पहली ऐसी आर्टिस्ट हैं जिन्होंने पूरे ही वर्ल्ड को इस तरीके की आर्ट टेक्निक से भी इंट्रोड्यूस कराया है। तो ये आर्ट और आर्टिस्ट अपने आप में अमेजिंग जरूर है। फैक्ट नंबर 23। क्या आपको पता है कि आजकल हम और आप जो टमाटो सॉस को अपने स्नैक्स के ऊपर अपने स्नैक्स के टेस्ट को बढ़ाने के लिए डालते हैं, असल में साल 1830 में उसको इंडिजेस्टिन यानी कि खट्टी डकार, लूज मोशंस, जॉन्डिस और अर्थराइटिस की बहुत ही फेमस मेडिसिन के तौर पर प्रयोग किया जाता था। और आप भी जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि सबसे पहली बार इसको ओहायो की फिजिशियन जॉन कुक ने एज अ मेडिसिन यूज करना शुरू किया था, जो आगे चलकर 15 साल तक इन सभी बीमारियों की सबसे ज्यादा फेमस मेडिसिन बनी रही। फैक्ट नंबर 22। ये तो हम सभी जानते हैं कि गिरगिट अपना रंग बहुत ही आसानी से बदल लेता है, लेकिन क्या आपको पता है कि इस दुनिया में एक ऐसा पक्षी भी है जो अपना रंग गिरगिट से भी काफी हद तक अच्छे तरीके से बदल सकता है। दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन पर आपको जो पक्षी दिख रहा है उसका नाम कोम्बालिया है। और अमेजिंग बात यह दोस्तों कि यह पक्षी गिरगिट से भी बहुत तेज स्पीड के साथ और बखूबी तरीके से इस तरीके से अपने रंगों को बदल सकता है। क्या इस फैक्ट से पहले आप इस पक्षी के बारे में जानते थे? कमेंट करके जरूर बताइएगा। फैक्ट नंबर 21। क्या आपको पता है कि साल 2016 में अमेरिका में एक ऐसे एडवांस पिल को बनाकर तैयार किया गया था जिसमें बेहद ही एडवांस नाइट विजन कैमरा और एडवांस हीट सेंसर को लगाकर तैयार किया गया था। अमेजिंग बात यह दोस्तों कि जैसे ही कोई भी इंसान इस पिल को खाता है, ये हर 3 सेकंड में आपके शरीर के अंदर की फोटो को क्लिक करके बाहर मॉनिटर पर दिखाता है। साथ ही दोस्तों इसके अंदर एक स्मार्ट कॉम्पैक्ट स्टोरेज फैसिलिटी भी दी गई है जो सारी इमेजेस और डेटा को कलेक्ट करती रहती है। और अभी जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि साल 2020 से आधिकारिक तौर पर अमेरिका के हॉस्पिटल्स में इस तरीके की एडवांस पिल को भी यूज किया जा रहा है। तो आप ये कह सकते हैं कि अब डिसीज का पता लगाने के लिए हमें बड़े बड़े टेस्ट और अल्ट्रासाउंड कराने की कोई भी जरूरत नहीं है। सिर्फ इस पिल को खाइए और 3 दिन के अंदर आपके पूरे शरीर का डाटा आपके हाथों में होगा। फैक्ट नंबर 20। क्या आपको पता है कि यूके, स्वीडन और जर्मनी के डॉक्टर्स ने सदी की सबसे बड़ी खोज की है, जहां पर दोस्तों उनका यह दावा है कि किसी भी इमरजेंसी केसेस में एक पिग के हार्ट को ह्यूमन शरीर के अंदर ट्रांसप्लांट किया जा सकता है और इस तरीके से इंसान को 10 से 12 साल की और ज्यादा जिंदगी भी दी जा सकती है। अमेजिंग बात यह दोस्तों कि डॉक्टर्स का ऐसा मानना है कि आगे आने वाले 3 सालों के अंदर ही इस तरीके के ट्रांसप्लांट को पूरी दुनिया में किया भी जा सकता है। लेकिन क्या आपको पता है कि साल 1997 में सोनापुर के डॉक्टर धनीराम बरुआ ने ऑलरेडी ऐसा काम पहले ही करके दिखा दिया था। बट दोस्तों उस समय कुछ ऐसी सिचुएशंस क्रिएट हुई जिनकी वजह से इस एक्सपेरिमेंट को करने में इनको जेल हो गई थी। बट दोस्तों अगर इसको डीपली देखा जाएगा तो इस पूरी दुनिया में सबसे पहली बार भारतीय डॉक्टर धनीराम बरुआ ही वो शख्स थे जिन्होंने सबसे पहली बार ऐसे ट्रांसप्लांट को सफल तौर पर करके दिखाया था। फैक्ट नंबर 19। मिलिए मिशेल ग्राफ से, जिनके लिए ग्रेविटी महज एक मजाक से ज्यादा और कुछ भी नहीं है। दरअसल दोस्तों ये बहुत ही अमेजिंग बैलेंसिंग आर्टिस्ट हैं जो रॉक्स को इस तरीके से बैलेंस करते हैं कि मानो इस धरती पर ग्रेविटी का कोई भी लॉ है ही नहीं। और आप भी जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि पूरी दुनिया में अभी तक ये एकमात्र ऐसे आर्टिस्ट हैं जो इतने बड़े बड़े स्टोन्स को इस तरीके से बैलेंस कर देते हैं कि मानो ग्रेविटी नाम की कोई चीज है ही नहीं। और इसी चीज को लेते हुए इनको दुनिया भर के बड़े बड़े देशों ने बहुत सारे अवार्डों से भी नवाजा है। फैक्ट नंबर 18। क्या आपको पता है कि दिल्ली में वेस्ट टू वंडर नाम का एक बेहद ही अमेजिंग पार्क भी मौजूद है, जहां पर दुनिया के 7 अजूबों की रेप्लिका को बनाकर तैयार किया गया है। लेकिन अमेजिंग बात यह दोस्तों कि इस तरीके की अमेजिंग रेप्लिकास को महंगी महंगी मेटल्स और मटेरियल का यूज करते
करते हुए नहीं बल्कि वेस्ट यानी कि कचरे को रिसाइकिल करके बनाया गया है। और ये पूरे भारत का अब तक का सबसे बड़ा और अमेजिंग ऐसा पार्क है जिन्होंने इतने बड़े बड़े स्कल्पचर्स को महज कचरे को रिसाइकिल करते हुए ही बनाया है। कि इस फैक्ट से पहले आप इस गार्डन के बारे में जानते थे? कमेंट करके जरूर बताइएगा। फैक्ट नंबर 17। क्या आपको बताया कि अभी हाल ही में कैलिफोर्निया की एक कंपनी क्वैक टेक्नोलॉजीज ने सबसे पहली बार एक बेहद ही अमेजिंग सी थ्रू आयरन मैन AR टेक्नोलॉजी को बनाकर तैयार किया है, जिसके थ्रू एक एडवांस ग्लास को फायर फाइटर्स के द्वारा पहना जाता है। साथ ही दोस्तों जैसे ही फायर फाइटर्स के द्वारा इनको पहना जाता है, उनको स्मोक में भी बड़े बड़े और साफ तौर पर अपने विक्टिम्स इस तरीके से दिखने लगते हैं। दरअसल दोस्तों ये ह्यूमन आई की विजन को थोड़ा सा मॉडिफाई कर देता है, जस्ट लाइक ब्राइटनेस और एक्सपोजर, जिसकी वजह से इस गिलास को पहनने वाला इंसान वो सारी चीजें देख सकता है जो कि एक साधारण इंसान अपनी आंखों से कभी भी नहीं देख सकता। और आप भी जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि इस तरीके की एडवांस डिवाइस की टेस्टिंग भी की जा चुकी है, जहां पर इसने बेहद ही शानदार प्रदर्शन किया है। तो आप ये कह सकते हैं कि बहुत ही जल्द हमारे फायर फाइटर्स के पास ऐसी एडवांस टेक्नोलॉजी भी होगी जिसके थ्रू वो सब कुछ ही बड़ी आसानी से क्लियर देख सकते हैं। फैक्ट नंबर 16। दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने आपको यूएसए में चलने वाले अमेजिंग डिलीवरी मेट्स के बारे में बताया था, लेकिन क्या आपको पता है कि अब इसी चीज को रशिया एक अलग ही लेवल पर ले गया है, जहां पर दोस्तों उन्होंने उड़ने वाले डिलीवरी मेट्स को बनाकर तैयार किया है जो इस तरीके से अपने पैरों और विंग्स को भी फोल्ड कर सकते हैं। और अभी जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि इस तरीके के एडवांस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लेस 250 से ज्यादा ड्रोन्स को बनाकर तैयार किया गया है, जिसको रशिया में अभी टेस्टिंग के तौर पर किया जा रहा है। और अगर ये प्रयोग सफल हो जाता है तो आगे आने वाले समय में हमें भारत में भी इस तरीके के एडवांस ड्रोन्स देखने को जरूर मिलेंगे। फैक्ट नंबर 15। दोस्तों अगर मैं आपसे पूछूं कि आपकी एज क्या है तो आप बोलेंगे 20, 22 या 25, वट जो भी आपकी एज होगी। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि आपकी इस बॉडी की एज क्या है तो क्या उसका सटीक आंसर आपके पास होगा? दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारी बॉडी पूरी तरीके से सेल्स से बनी हुई होती है। अब अमेजिंग बात यह दोस्तों कि एक रिसर्च में यह बात बिल्कुल प्रूव हो चुकी है कि हमारी बॉडी का हर एक सेल 11 महीने से बड़ा कभी भी हो ही नहीं सकता। जी हां दोस्तों, जैसे ही हमारा सेल 11 महीने का होता है वो खत्म हो जाता है और उसकी जगह एक नया सेल बन जाता है। तो वहीं दोस्तों अगर ब्रेन सेल्स की बात की जाए तो उनको नया बनने में 7 साल का समय लगता है। तो साइंटिफिक तरीके से आप ये कह सकते हैं कि आपकी बॉडी की एज कभी भी 11 महीने से ज्यादा हो ही नहीं सकती। फैक्ट नंबर 14। बाइबल के बारे में तो हर कोई इंसान जानता है, लेकिन क्या आपको पता है कि इस दुनिया में एक ऐसी बुक भी है जिसको डेविल्स बाइबल या फिर कोडेक्स गीगा के नाम से जाना जाता है। अमेजिंग बात यह दोस्तों कि इस तरीके की बुक के पेजेस पर इस तरीके की बेहद ही डिटेल आर्ट को बनाया गया है। उससे भी ज्यादा अमेजिंग बात यह दोस्तों कि जब इस बुक को लिखा गया था तो इसमें 320 पेजेस थे, जिसमें से 10 पेज आज कहां है इसके बारे में कोई भी नहीं जानता है। लेकिन जो बात सबसे ज्यादा हैरान करने वाली है दोस्तों वो ये है कि शुरू से लेकर लास्ट तक इस बुक की लिखावट एक जैसी है, जिसका मतलब यह है कि इस बुक को एक ही इंसान ने पूरा लिखा है। लेकिन आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि इसको लिखने में राइटर को कई दिन या साल नहीं बल्कि महज एक रात का समय लगा है, जो लगभग नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि इस बुक के ऊपर काफी ज्यादा रिसर्चेस भी की गई हैं और सभी रिसर्चों में यही रिजल्ट सामने आया है कि इस बुक को एक ही इंसान ने लिखा है, वो भी महज एक रात के अंदर, जो लगभग इम्पॉसिबल है। क्या इस फैक्ट से पहले आप डेविल्स बाइबल के बारे में जानते थे? कमेंट करके जरूर बताइएगा। फैक्ट नंबर 13। दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने आपको हेल्थ मॉनिटरिंग टैटूज दिखाए थे, लेकिन क्या आपको पता है कि अब इसी टेक्नोलॉजी को एक बेहद ही एडवांस लेवल पर ले जाया गया है, जहां पर दोस्तों हेल्थ मॉनिटरिंग के साथ साथ हार्ट रेट, बॉडी टेम्परेचर और इवन इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स जैसे कि ड्रोन, रोबोट्स एक्सेट्रा को इस तरीके की चिप्स के थ्रू हैंडल किया जा सकता है। उससे भी ज्यादा अमेजिंग बात यह दोस्तों कि बेहद ही फ्लेक्सिबल है, जिसको आप बॉडी के ऊपर इस तरीके से लगा भी सकते हैं और बॉडी के ऊपर लगने के बाद ये एक तरीके से इनविजिबल भी हो जाते हैं। फैक्ट नंबर 12। क्या आपको पता है कि साल 1974 में इजिप्टियन अथॉरिटीज ने एक पासपोर्ट को बनाकर तैयार किया था, लेकिन अमेजिंग बात यह थी दोस्तों कि वो पासपोर्ट किसी भी जीवित इंसान का नहीं बल्कि एक मम्मी का था। दोस्तों इस पासपोर्ट को रेमसीस सेकंड के नाम से इशू किया गया था, जिसकी मौत 1213 बीसी में हो चुकी थी। दरअसल दोस्तों इनकी मम्मी को फ्रांस में एग्जामिनेशन के लिए भेजा जाना था और यही सबसे बड़ा कारण था कि साल 1974 में सबसे पहली बार एक मम्मी के पासपोर्ट को बनाकर जारी किया गया। कि इस फैक्ट से पहले आप इस पासपोर्ट के बारे में जानते थे? कमेंट करके जरूर बताइएगा। फैक्ट नंबर 11। दोस्तों आपने भी अपनी लाइफ में कभी ना कभी ये एक्सपीरियंस जरूर किया होगा कि जब भी हमारा ब्रेकअप होता है या कोई भी इंसान हमें छोड़कर चला जाता है और हम बेहद ही दुखी हो जाते हैं, तो उस सिचुएशन में हमारे हार्ट में पेन होने लगता है। लेकिन वास्तव में उस सिचुएशन में हमारे हार्ट में पेन
क्यों होता है? दरअसल दोस्तों इसके पीछे का सबसे बड़ा कारण है स्ट्रेस कार्डियोमायोपैथी, जिसको बैलोनिंग सिंड्रोम्स के नाम से भी जाना जाता है। दरअसल दोस्तों जो वीडियो क्लिप अभी आपकी स्क्रीन पर आपको दिख रही है उसमें एक नॉर्मल हार्ट का एक ब्रोकन हार्ट के साथ कंपैरिजन करके दिखाया गया है, जहां पर आप साफ तरीके से देख सकते हैं कि ज्यादा दुखी होने पर इस तरीके से हमारे हार्ट के अंदर का साइज बढ़ जाता है, जिसकी वजह से हार्ट को ब्लड को पंप करने में काफी ज्यादा प्रॉब्लम होती है और इस तरीके से हमारे हार्ट की वॉल पर प्रेशर बढ़ता जाता है और हमें पेन महसूस होता है। तो फाइनली अब आपके पास ये आंसर है कि ज्यादा दुखी होने पर हमारे हार्ट में पेन क्यों होता है। फैक्ट नंबर 10, चींटियों के शरीर में खून नहीं होता। तो अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि बिना खून के कोई भी चींटी जिंदा कैसे रह जाती है? दरअसल दोस्तों चींटियों में खून की जगह पर हीमोलिम्फ नाम का एक पदार्थ होता है जो उनके पूरे ही शरीर में मौजूद होता है, और दोस्तों यही वो पदार्थ होता है जिनकी वजह से उसके पूरे ही शरीर को पोषण मिलता रहता है, और यही सबसे बड़ा कारण है दोस्तों कि बिना खून के भी चींटी जीवित रह जाती है। फैक्ट नंबर 9, क्या आपको पता है कि जापान ने अभी हाल ही में एक बेहद ही एडवांस चेस बोर्ड को भी बनाकर तैयार किया है, जहां पर दोस्तों जैसे ही आप इन पीसेस को हाथ से छुएंगे ये ऑटोमेटिक ही वो किस डायरेक्शन में चल सकता है इसके बारे में इस तरीके का एनिमेशन बनाकर आपको दिखा देंगे। साथ ही दोस्तों इसमें बेहद ही एडवांस और डिजिटल तरीके से स्कोर की भी काउंटिंग की जाती है, और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि पूरी दुनिया की सबसे ज्यादा एडवांस चेस बोर्ड भी इसी को ही माना जाता है। फैक्ट नंबर 8, क्या आपको बताया कि चाइना ने अभी हाल ही में इस पूरी ही दुनिया की सबसे पहली सेल्फ ड्राइविंग साइकिल को बनाकर तैयार किया है, जहां पर दोस्तों इस साइकिल में एक तरीके का बटन दिया जाता है, जैसे आप उस बटन को प्रेस करते हैं ये खुद ब खुद इस तरीके से आपको ट्रैक करते हुए आपके पीछे बैलेंस बनाकर चलने लगती है। आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि इस तरीके की साइकिल में बेहद ही एडवांस बैलेंसिंग सेंसर्स को भी बनाया गया है, जहां पर यह साइकिल अपने आप को आपके पीछे इस तरीके से बैलेंस करती हुई चलती है। फैक्ट नंबर 7, क्या आपको पता है कि गुजरात के वलसाड में रहने वाले डॉक्टर बिनेश देसाई इस पूरी ही दुनिया के अब तक के एकमात्र ऐसे शख्स हैं जिन्होंने वेस्ट मटेरियल से बेहद ही एडवांस और स्ट्रॉन्ग ईंट को बनाकर तैयार किया है। दोस्तों उन्होंने साल 2016 में एक ऐसी लैब खोली थी जिसमें उन्होंने अलग अलग वेस्ट मटेरियल से अलग अलग तरीके की चीजों को प्रोड्यूस करना शुरू किया था, और अभी जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि इन्होंने इस तरीके की वेस्ट मटेरियल से ऐसी ईंट बनाई है जो साधारण ईंट से सस्ती और काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। सच में गर्व होता है भारतीयों के इस टैलेंट पर। फैक्ट नंबर 6, दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सऊदी अरेबिया की सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स में से एक प्रॉब्लम गर्मी है, लेकिन क्या आपको पता है कि वहां की गवर्नमेंट ने गर्मी से बचाव का एक ऐसा सॉल्यूशन खोजा है जिसको देखकर आप भी हैरान जरूर हो जाएंगे। दोस्तों वहां की गवर्नमेंट ने सभी मेन पब्लिक प्लेसेस में इस तरीके के अमेजिंग अम्ब्रेलास को बनाकर तैयार किया है, जो हीट होने पर अपने आप ही इस तरीके से बहुत ही अमेजिंग तरीके से खुलकर सारे ही पब्लिक प्लेस को कवर कर देते हैं। क्या सऊदी अरेबिया की गवर्नमेंट का यह प्लान सही है या गलत, कमेंट करके जरूर बताइएगा। फैक्ट नंबर 5, दोस्तों मैं अभी आपको आपके ही ब्रेन के बारे में एक ऐसा अमेजिंग फैक्ट बताने वाला हूं जिसके थ्रू आप बड़ी से बड़ी चीजों को बेहद ही आसानी से हैंडल कर सकते हैं। दरअसल दोस्तों लॉस एंजलिस के डेविड ग्रिफिन स्कूल ऑफ मेडिसिन ने एक शोध में यह बात बिल्कुल साफ की है कि अगर आपके ब्रेन में किसी भी बीमारी को लेकर कोई भी डर है तो आपका ब्रेन इतना ज्यादा पावरफुल होता है कि वो उस बीमारी के लक्षणों को आपके शरीर के अंदर दिखाने लगता है। तो वहीं दोस्तों आप इसी चीज को एक अलग तरीके से भी यूज कर सकते हैं। क्या आपको पता है कि आपका ब्रेन इतना भी कैपेबल होता है कि वो आपके शरीर की बड़ी से बड़ी बीमारियों को भी सिर्फ सोच के दम पर ही खत्म भी कर सकता है। जी हां दोस्तों इस शोध में ये बात बिल्कुल साफ हुई है कि हमारा ब्रेन इतना ज्यादा पावरफुल होता है कि वो हमारे बॉडी में किसी भी नई बीमारी को ला भी सकता है और साथ ही पुरानी से पुरानी बीमारियों को ठीक भी कर सकता है। फैक्ट नंबर 4, क्या आपको पता है कि लास वेगास में रहने वाली एरिना ल्यूजी के नाम 1 मिनट तक पानी के अंदर मरमेड यानी कि जलपरी बनकर सबसे ज्यादा ईयर रिंग्स बनाने और 360 डिग्री डाउनवर्ड स्पिन करने का वर्ल्ड रिकॉर्ड भी हासिल है। और अभी जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि इन्होंने ये सारी ही चीजें इवन वर्ल्ड रिकॉर्ड भी अपनी सांस को रोककर बनाया है। तो ये वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने आप में अमेजिंग जरूर है। फैक्ट नंबर 3, क्या आपको बताया कि यूनिवर्सिटी ऑफ ऊथा के साइंटिस्ट ने अभी हाल ही में एक ऐसे एडवांस स्पेक्स को बनाकर तैयार किया है जिसके विजन को आप खुद अपने हाथों से ही इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि इसको अलग अलग इंसान अलग अलग आईसाइट के नंबर के अकॉर्डिंग इस तरीके से एडजस्ट करके अपने विजन के अकॉर्डिंग इसको बना सकता है। वैज्ञानिकों का मानना है दोस्तों कि जैसे टाइम टू टाइम हमारी आंखों का नंबर चेंज हो जाता है तो उस कंडीशन में ये स्पेक्स बेहद ही कारगर होंगे, जहां पर हमें सिर्फ एक ही स्पेक्स खरीदना होगा और हम इस तरीके से मैनुअल अपने विजन को सेट करके सारी चीजों को बड़े ही साफ साफ
देख सकते हैं। फैक्ट नंबर 2। दोस्तों ये वाला फैक्ट करंट अफेयर की तर्ज पर है। क्या आपको पता है कि भारत के उत्तर प्रदेश में इस पूरे ही देश का सबसे पहला ऐसा वॉर मेमोरियल खोला गया है जिसमें देश के सैनिकों के नाम नहीं बल्कि देश के खातिर अपनी जान गंवाने वाले जानवरों के नामों को दर्ज किया जाएगा। फैक्ट नंबर 1। सोते समय बहुत से लोगों को खर्राटे आते हैं, लेकिन आखिर हमें ये खर्राटे आते ही क्यों हैं? दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब भी हम सोने जाते हैं तो हमारा ब्रेन हमारी बॉडी के सभी स्किन, टिश्यूज और ऑर्गन्स को रिलैक्स पोजीशन पर ले आता है और यही सबसे बड़ा कारण है जिसकी वजह से हमारे गले में खर्राटे की आवाज बनने लगती है। दोस्तों सोते समय हम जैसे ही बाहर से ऑक्सीजन को अंदर लेते हैं, यानी बेसिकली आप कह सकते हैं कि बाहर से हम जैसे ही हवा को अंदर लेते हैं, वो हवा हमारे गले की स्किन के टिश्यूज के साथ वाइब्रेशन को पैदा कर देती है और जिसकी वजह से एक बेहद ही अजीब सी साउंड प्रोड्यूस होती है जिसको हम और आप खर्राटे के नाम से जानते हैं। और यही सबसे बड़ा कारण है दोस्तों कि सोते समय ही हमें खर्राटे आते हैं, क्योंकि सोते समय ही हमारी वो टिश्यूज या स्किन रिलैक्स पोजीशन पर होती है। जब भी हम जगे हुए होते हैं तो उसमें एक तनाव होता है जिसकी वजह से कभी भी हमारे गले के अंदर वो वाइब्रेशन होता ही नहीं है। और यही सबसे बड़ा कारण है दोस्तों कि आपने नोटिस भी किया होगा कि बहुत से लोगों को एक स्ट्रेट पोजीशन पर ही खर्राटे आते हैं। उसका कारण सिर्फ यही है कि उसी एंगल पर उन स्किन्स के टिश्यूज के साथ वाइब्रेशन पैदा होता है। आई होप दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को दिल खोल के लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। किसी ने खूबी कहा कि प्यार होगा जितना ज्यादा बढ़ता है उतना ही कम है, तो इस वीडियो को दिल खोल के लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। इतने सारे फैक्टों में से कौन सा ऐसा फैक्ट है जो आपको सबसे ज्यादा अमेजिंग लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। एक और फ्रेश कमाल वीडियो में आप सभी से दोबारा मुलाकात होगी दोस्तों। जय हिंद।